हेलो फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि आपकी कार में से एक अनवांटेड नॉइस आ रही होती है और वो इंजन बे से होती है। अब वो इंजन बे की नॉइस आपको कई बार परेशान करती है कि यार ये नॉइस है किस चीज़ की, मैं क्या करूं, कहीं इंजन में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आने वाली है। अगर ऐसा कुछ है तो इस वीडियो में प्लीज़ लास्ट तक बने रहिए। सिंपल सोल्यूशन होगा, आपके मन की घबराहट और टेंशन वो सारी दूर हो जाएगी। सिंपल प्रोसेस बता दूंगा आपको अनवांटेड नॉइस चेक करने का। अब जो नॉइस आती है किस तरह की होती है, गाड़ी को हमने स्टार्ट किया और उसमें चिक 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 ऐसी नॉइस आती है। एक्सेलरेशन देने पे कई बार वो नॉइस बढ़ती है, कई बार एक्सेलरेशन देने पे वो नॉइस बंद हो जाती है। या फिर कई बार जो नॉइस होती है एक्सेलेटर देने के बाद, जैसे आपने एक्सेलेटर प्रेस किया और बढ़ती जाती है, और वो नॉइस किस तरह से होती है, सरसराहट की, सर कुछ इस टाइप से नॉइस होती है। अब वो सरसराहट की नॉइस और बढ़ती जाती है, ऐसा लगता है कि कुछ घिस रहा होगा। तो अब वो इंजन के अंदर है या बाहर है, इसको चेक करने का सिंपल सा प्रोसेस है, वो दिखा देता हूं मैं आपको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो अभी यहाँ पे देख रहे हैं आप, ये बेल्ट लगी हुई है। अब इसमें क्या है, इसमें एक नॉइस आ रही है, चू चू की नॉइस आ रही है, और वो नॉइस थोड़ा सा कभी कभी ऐसा लगता है कि किसी बेरिंग के चलने की आवाज़ है। तो अब इसके लिए ये जितनी भी पुली हैं, हो सकता है कि एसी का जो ये पुली है यहाँ से आवाज़ आ रही हो सकता है कि आइडल पुली है यहाँ से आवाज़ आ रही हो सकता है टेंशनर से आ रही हो, और ये भी हो सकता है कि पीछे एक अल्टरनेटर की पुली है। दिखाता हूँ मैं यहाँ से, शायद कैमरा चला जाए। ऊपर छोटी सी वो दिख रही है पीछे की तरफ, वो है अल्टरनेटर। तो हो सकता है कि उसकी पुली की नॉइस हो। अब इसके लिए नॉइस चेक करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें पहले तो ये बेल्ट को उतारना होगा। बेल्ट को उतार के एक एक पुली को घुमा के देखना होगा कि नॉइस किस में आ रही है। बेल्ट उतारने के लिए सिंपल टेंशनर है, टेंशनर को हल्का सा, देखिए ये 14 mm का यहाँ पे मैंने स्पिनर लगाया है, इसको लूज करूँगा ऐसे ऐसे और बेल्ट को निकाल लूँगा। देख रहे ना, ये लूज करके। अभी कैमरा यहाँ पकड़ना मुश्किल है, इसलिए फिर भी देखता हूँ कहाँ आता है। देखिए अभी बेल्ट को मैंने निकाल दिया और टेंशनर को रिलीज कर दिया। बेल्ट हट गई। ऊपर से दिखाता हूँ, ये देखिए ये है अल्टरनेटर की पुली, जो मैं कह रहा था ऊपर से नहीं दिख रही थी। ये शायद दिख पा रही हो, अंधेरा आ रहा है, अब दिख रही होगी। तो ये अल्टरनेटर की पुली है, ये मैंने बेल्ट हटाई। ये अब मैं एक एक करके घुमा के देख लूँगा। देख रहे हैं, ये अल्टरनेटर की पुली से तो आवाज़ नहीं दिख रही मुझे। और ये फ्री पुली, ये वाली पुली, ये थोड़ी सी आवाज़ मुझे लग रहा कर रही है, राइट, इसकी आवाज़ है। और इसमें आप देख रहे हैं, इसमें प्ले भी है। एक से दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखिए, ये देख रहे हैं, ये प्ले है। तो अभी ये जो आइडल पुली है, इसकी आवाज़ तो हमें पता चल गई कि है। टेंशनर ठीक है। एक ये फ्री पुली और है। एक बार इसको मैं प्रॉपर चेक करता हूँ, क्योंकि एक हाथ से मैं पकड़ा हूँ तो हो नहीं पा रहा है। चेक करके फिर आपको एक्यूरेट बता देता हूँ कि किस किस में आवाज़ है। अभी मेरे हिसाब से जो मैंने चेक किया, ये वाली पुली में आवाज़ नहीं है, और टेंशनर में थोड़ी बहुत प्ले है लेकिन इतना कुछ खास नहीं है। लेकिन ये वाली जो फ्री पुली है, इसमें आवाज़ है। देख रहे हैं, ये हिल रहा है। ये वाली जो पुली है, ये देख रहे हैं, ये फ्री पुली है, इसमें प्ले है, आवाज़ फील हो रही है, ये हिल रहा है। और एक और है, ये भी पुली है एक, ये देख रहे हैं, इसमें भी प्ले है अच्छी खासी। ये शायद कैमरे में आवाज़ भी रिकॉर्ड हुई होगी, इसकी तो आवाज़ अच्छी खासी है। तो एक ये और एक ये वाली पुली, इसकी आवाज़ है। टेंशनर को अभी मैं चेंज करना नहीं चाह रहा हूँ अननेसेसरी, क्योंकि इतना ज़्यादा कुछ इसमें इशू है नहीं। अभी टेंशन भी पूरा दे रहा है।
अल्टरनेटर की पुली वैसे तो सही बता रही है, लेकिन इसको चेक करने के लिए हमें ऐसे नहीं होगा, प्रॉपर चेक करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे, एक बार वो तरीका भी दिखा देता हूँ। एक इस तरह का, ये एक धागा टाइप से है, कॉटन का नाड़ा कह सकते हैं एक तरह से। अब मुझे क्या करना है, इसको यहाँ पे ऐसे लपेटना है। ये ग्रुप है एक बगल में, इसको धीरे धीरे इसको यहाँ दबा दूंगा। ये अब टाइट लपेट जाएगा ये, और अच्छे से इसको घुमा दिया मैंने। ये लगा दिया। अब मैं जैसे ही इसको खींचूंगा, तेजी से खींचूंगा तो पुली घूमेगी। ये घूमी, लेकिन कोई भी इसने आवाज़ नहीं की और कुछ भी इसमें प्रॉब्लम मुझे अभी दिख नहीं रही है। यानी कि अल्टरनेटर में की पुली में कुछ करने लायक नहीं है। प्रॉब्लम है तो हमारे इसमें और इसमें। तो फिलहाल इस वीडियो से आप इतना तो समझ ही गए होंगे कि अगर कोई नॉइस आ रही है तो आप उसको कैसे चेक कर पाएंगे। मतलब अननेसेसरी आपको पैसे वेस्ट नहीं करने पड़ेंगे, या फिर कोई आपको बेवकूफ़ नहीं बनाएगा कि नहीं साहब ये ख़राब है, नहीं साहब ये ख़राब है। आप खुद से नहीं भी चेक करते हैं तो कम से कम जहाँ आप खुलवाओगे तो वहाँ आप टेस्ट कर लोगे कि हाँ साहब ये चीज़ सही है, या फिर ये चीज़ मेरी ख़राब हो चुकी है, बंदा सही कह रहा है। फिलहाल मेरा मकसद था अवेयर करने का, वो मैं करता रहूँगा और अभी भी कर रहा हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मन में कुछ सवाल आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या फिर अगर चाहें तो इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।